ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। तो गाइस आज कौन सी ईद है? आज 5वीं ईद है। तो गाइस देख सकते हैं अभी हम लोग साथ दोस्त बैठे हुए हैं। एक ये रहा सिद्दीक और गाइस ये रहा वासे और ये रहे बागी। और गाइस अभी तुम्हारा भाई यही बैठा हुआ है और पिंजरे का सोच रहे, जो कि आपको मैंने पहले बता चुका हूँ। जो हम कबूतर का यानी सोच रहे हैं अभी कबूतर रख रहे हैं। जो हमारा दोस्त हमारे कबूतर कब्जा करके रखा है ना, हमारे दोस्त दूसरों को लेके जा रहे हैं छत पे और कबूतर चोरी कर लिया हमारे। तो गाइस तो अभी हम उससे कबूतर भी लेंगे और हम अपना नया शो करेंगे। तो गाइस अभी हम लोग जाएंगे पलाई लेने और इस व्लॉग को भी यहाँ से करते हैं स्टार्ट। वेलकम बैक टू दी न्यू व्लॉग। तो गाइस मैं आपसे मिलता हूँ थोड़ी देर बाद। A few moments later. हम लोग लकड़ा मार्केट आ चुके हैं। हमने लकड़ी का सौदा भी कर लिया, देख सकते हैं। ये लकड़ी लिए, एक ये लिए और ये 2 पिलर लिए हैं, एक इसके हाथ में एक इसके हाथ में। और गाइस ये आप बता सकते हैं कितने का लिया होगा? हमने तो लिए हैं 800 रुपये की दोनों चीज़ें। तो गाइस अभी हम आपको मिलते हैं छत पे जाके। अभी रास्ते के अंदर देख सकते हैं सारे हमने एक बंदे की हेल्प ली है। ये लड़का ये रहा, ये भी पकड़ के आ गया। तो गाइस अभी हम चलते हैं, रोड है, व्लॉग तो बना नहीं सकता, कोई भी डायलॉग आएगा जो मोबाइल ले जाएगा। तो गाइस अभी हम आपको मिलते हैं छत पे ही जाके। A few moments later. तुम्हारा बाइक चिप्स लेके आया है, देख सकते हैं। तभी चिप्स लेके चलते हैं घर पे, देख सकते हैं अभी घर पे। और मैंने आपको बताया क्योंकि पिंजरा हमने इसलिए नहीं बनाया क्योंकि मगरिब हो गई थी। अभी 2-3 दाने चिप्स से लाए हैं, बहुत स्पाइसी है। तो गाइस अभी मैं आपसे मिलता हूँ घर पे ही जाके। A few moments later. चिप्स तो खा लिए, व्लॉग बनाना भूल गया था, तभी यही खा रहा हूँ शाही मेवा। तो गाइस अब मैं आपसे मिलूँगा जुम्मे को, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। वो दिन आ चुका है जिस दिन का सबको बेसब्री से इंतज़ार था। तो अभी जुम्मा है, अभी हम जाएंगे वर्ष का केस बनाने छत पे। तो हम आपसे मिलते हैं नमाज के बाद। A few moments later. छत पे आ चुके हैं, देख सकते हैं पिंजरा बन रहा है इधर, देख सकते हैं। तो अभी हम आपको दिखाते हैं पिंजरा कैसे बनाते हैं। अभी मैं कैमरा इधर रखूँगा और आप देखना पिंजरा कैसे बनाते हैं। तो गाइस धूप भी बहुत कड़क तपती हुई धूप है गाइस, देख सकते हैं। सूरज टमाटे मार रहे हैं, टमाटे। गाइस अभी हम इधर कैमरा रखते हैं, देख सकते हैं। अब हम इधर कैमरा रखते हैं, ये देख सकते हैं 2 कबूतर नीचे अंदर बैठे हुए। अब हम इधर कैमरा रखते हैं और देख सकते हैं अब पिंजरा बनाना शुरू करते हैं। चलो भाई। अरे मेरा पकड़ा है, देखिए गुलाम बहुत टमाटे मारे, टमाटे गाइस कुछ समझ नहीं आ रहा है। गुलाम ये लोग तो खुला था, लकड़ा कौन लगा? गाइस अभी छोटा लगा। अरे थोड़े घाटे हो गए धूप की वजह से। ये तो बड़ा लकड़ा है वे, अभी तुम लोग कटिंग करोगे। तो गाइस हम आपसे मिलते हैं थोड़ी देर। A few moments later. वो छत का टूर देने लगे, देख सकते हैं ये हमारी छत है, देख सकते हैं आधा पिंजरा बन गया। ये देख सकते सिद्दीक भाई अभी कटाकट कर रहे हैं, सिद्दीक भाई का हाथ कट गया है, देख सकते हैं। छत देख सकते हैं, ये छत है, छत भी काफ़ी बड़ी है माशाल्लाह। दिखाओ दिखाओ, गाइस देखो सिद्दीक भाई का हाथ कट गया है, दिख रहा तो नहीं होगा, दिख गया। भाई मेरे को लकड़ा लेकर आलू लेकर आपको करीब जाके दिखाते हैं। ये हमारी लकड़ी, ये हमारा पिंजरा अंदर का लोग दिखाते हैं। ये देखो आलू भाई की शक्ल, ये हमारा सिद्दीक है, कटोरी ला, ये हमारे आलू है और गुलाम है। अभी डायरेक्ट वो लेना चौड़ी और मैंने उठा ली। ज्यादातर काम ये कर रहा है, ये वाला बंदा काम कर रहा है ज्यादातर। हाय ऐसे सिद्धि, हाय। अभी काम होने वाला है
फिर हम जाएंगे घर, काम होने वाला है तो आलू का ये है ना, ट्यूशन जाएंगे। नहीं 2 मिनट के लिए काम बोला, चलो व्लॉग शुरू होगा तो हम आप थोड़ा हम भी काम करना शुरू कर रहे हैं। यार ऐसी कुछ बात नहीं है, आधा तो लकड़ा मैंने ही काटा। गाइस अस्तगफिरुल्लाह, कल भी आधी मेहनत की मैंने। गाइस अभी चल रहे फड्डे आलू गुलाम के और ये सिद्दीक के। गाइस हमारा एक चोर है दोस्त अब्दुल कादिर, उसने हमारे कबूतर चोरी करी है, इसलिए हमको ये एक्शन उठाना पड़ा। और वो कबूतर हमारे नहीं देगा 11 तो हम पुलिस केस भी करवा सकते हैं उसके ऊपर। क्या बोलते हैं, करवाना चाहिए या नहीं, कमेंट में बताएं। ये देखे नीचे जाके हंस रहा है। बिल्कुल पुलिस केस। पिंजरा बहुत हिल रहा है, अभी मैंने भी सारा दे दिया है। ये काम कर रहे हैं। बस बस अभी के लिए बहुत आलू पानी हो गया। बंद कर दूं? हम आपसे मिलते हैं थोड़ी देर के ब्रेक के। उठाओ। चीज़ें तो हमने सारा दिया हुआ, जब हम जा रहे हैं घर तो आपसे मिलेंगे। हम आपसे मिलेंगे गली में, किसी और के ब्लॉग, गली के अंदर, किसी और न्यू ब्लॉग में, किसी और न्यू कंटेंट में। और अब हमारा दूसरा ब्लॉग आएगा कबूतर का, उस ब्लॉग को भी यही करने लगा है। आई होप सब्सक्राइब करें। आई होप का सबको आज का ब्लॉग पसंद आएगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब। तो मिलता है ना आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।